नमस्कार। आज हम बात करेंगे प्राचीन काल से चली आ रही एक ऐसी अनूठी क्रिया के बारे में जो कि हमारे ऋषि मुनियों के जीवन का भी महत्वपूर्ण हिस्सा रही है, परंतु कुछ भ्रांतियों के चलते यह जन सामान्य की पहुंच से दूर होती गई। वह क्रिया है नेति क्रिया। जी हाँ, नेज़ल पैसेज की सफाई। नेति क्रिया हमारे लिए लाभदायक है। किन रोगों में काम करती है? साइनोसाइटिस या इन्फ्लेमेशन ऑफ साइनस के लिए तो यह रामबाण इलाज है। कैसे? देखिए, साइनस क्या होते हैं? हमारे नाक के आसपास चेहरे की हड्डियों में कुछ छिद्र होते हैं जो कि ब्रेन में ऑक्सीजन के लिए कोलेटरल पाथवेज हैं, और जब ये ब्लॉक हो जाते हैं म्यूकस के कारण या किसी अन्य कारण से, तो ये जो ब्रेन को ऑक्सीजन है वो ठीक तरीके से नहीं मिल पाती है। परंतु नेति के द्वारा ये एयर सेल्स खुल जाते हैं और ब्रेन में ऑक्सीजन का सप्लाई ठीक तरीके से हो पाता है और वो अपना काम ठीक तरीके से करता है। इसके अतिरिक्त हमारी जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, जो कि बाह्य वातावरण के साथ तालमेल बनाकर रखती है या हमें किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से बचाती है, हमारी इम्यूनिटी से इसका सीधा संबंध है। और इस प्रकार से नेति क्रिया के द्वारा हम अपनी इम्यून सिस्टम को, या हम कहें कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ा सकते हैं। और जैसे ही आप नेति का अभ्यास आरंभ करेंगे, आपको गर्दन से ऊपर के बहुत सारे रोगों में लाभ मिलेगा। जैसे कोल्ड एंड कफ है, नाक का बंद हो जाना है, या रनिंग नोज़ है, आप सीधे नहीं सो पाते, सीधे सोते ही नाक बंद हो जाती है, सांस लेने में तकलीफ़ है, या स्नोरिंग होती है, या आपको एलर्जी है, किसी भी तरह की एलर्जी है, नाक से पानी आना, आँखों में लाल हो जाना, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, आपको अनिद्रा है, स्ट्रेस है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, या याददाश्त में कमी है, आपको आँखों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, कम दिखाई देना या आँखों का भारीपन होना। वर्तमान में लैपटॉप, मोबाइल इनका ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो आँखों में भारीपन होना या तनाव होना एक सामान्य सी बात है। आप नेति का अभ्यास करें। कानों से संबंधित कोई भी समस्या है, बालों से संबंधित कोई भी समस्या है, तो आप नेति का अभ्यास कर सकते हैं। इतने सारे लाभ हैं इस एक छोटी सी क्रिया के, तो हमें इसे ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए हम नेति का अभ्यास प्रारंभ करते हैं। इसके लिए हमें जो चाहिए वो है, इस तरह से नेति पात्र आपको लेना है। ये टोंटीदार नेति पात्र होते हैं, ये आपको स्टील में, प्लास्टिक में या फिर तांबे में भी अवेलेबल हो जाएंगे। इस पात्र को तो सबसे पहले आपको साफ़ कर लेना है ठीक से, क्योंकि आप जब अपनी नसिका मार्ग में जल डालेंगे तो इसका साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। और इसमें आपको कुनकुना जल भरना है। देखिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेंगे पानी, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो आपको अंदर जल सकता है, बहुत ज़्यादा ठंडा लेंगे तो आपको कफ बढ़ सकता है। आप अपने रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म पानी ही, या कुनकुना जल हम बोल सकते हैं, आपको वही यूज़ करना है। पानी को आप चेक करने के लिए अपनी हथेली के पिछले भाग पर इस तरह से डालकर देखिए। अगर आप यहाँ पर सहन कर पा रहे हैं तो उस पानी से आप नेति कर सकते हैं। इसके बाद आपको इसमें लगभग आधे लीटर पानी में हाफ़ टी स्पून सेंधा नमक, जिसे हम रॉक सॉल्ट भी बोलते हैं, वो मिलाना है। नमक हम क्यों मिलाएंगे? देखिए, एक साइड से, एक नॉस्ट्रिल से पानी को लेकर दूसरी नॉस्ट्रिल से जब हम निकाल रहे हैं तो ऑस्मोटिक प्रेशर के कारण ये पानी जो है वो आपकी नेज़ल कैविटी में एब्जॉर्ब नहीं होगा और अपने साथ डस्ट, म्यूकस आदि को, बैक्टीरिया आदि को ड्रेन कर देगा। इसीलिए हम इसमें नमक मिला रहे हैं। नमक की मात्रा आप धीरे धीरे कम भी कर सकते हैं। लगभग सलाइन जैसा वाटर आपको चाहिए, बहुत ज़्यादा नमक नहीं मिलाएंगे। अब इसके बाद आपके पोस्चर क्या क्या होने चाहिए, आप इसे 3-4 तरह से कर सकते हैं। जैसे मैं चेयर पर बैठी हुई हूँ, इसी पोस्चर में आप थोड़ा सा आगे झुककर इस प्रकार से नेति कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से उकड़ू बैठकर आप नेति का अभ्यास कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से आप इसका अभ्यास कर सकते हैं, या फिर आप वॉश बेसिन के सामने इस तरह से झुककर नेति का अभ्यास कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बैठकर आपको बता रही हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना स्वर चेक करना है। देखिए, बहुत सारे लोग नेति के फायदे जानते हैं, लेकिन नेति करना 1-2 दिन बाद ही छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स इसमें आती हैं। वो क्या है कि या तो आपकी नाक बंद हो जाती है, जिसके कारण से आपको दूसरी तरफ से पानी नहीं निकल पाता, या फिर सबसे पहले जो प्रॉब्लम फेस करनी होती है वो ये होती है कि यहाँ पर
या सिर के पिछले हिस्से में एक सेंसेशन होता है या इरिटेशन उसको आप कह लीजिए, जिससे डर कर लोग नेति करना छोड़ देते हैं, या फिर नाक की हड्डी बढ़ी हुई है, पानी दूसरी तरफ से आ ही नहीं पा रहा है, ये कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं। इन सब का एक ही सॉल्यूशन है कि बस आप नेति को कंटिन्यू करते जाइए, उसे डर कर छोड़ना नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये सबके साथ आती हैं। जब मैंने नेति करना शुरू किया था या कोई भी नेति करना शुरू करेगा तो शुरू में सबके साथ 2-4 दिन, किसी को ज्यादा दिन तक भी आ सकती है, पर ये प्रॉब्लम सबके साथ होती है। पर आप लगातार करते जाएंगे तो आप बहुत जल्दी नेति को आसानी से सीख सकेंगे। सबसे पहले आप अपना स्वर चेक करें। तो आप पहले अपने राइट नॉस्ट्रिल बंद करें और लेफ्ट साइड से 3-4 बार गहरी लंबी सांस लेंगे। इसी तरह से आप लेफ्ट साइड को बंद करें और राइट नॉस्ट्रिल से सांस लेंगे और छोड़ेंगे। अब आप इसमें महसूस करोगे कि या तो आप दोनों तरफ से स्मूथली इजीली सांस ले पा रहे हो, या फिर आप किसी भी एक तरफ से आसानी से सांस ले पा रहे हो और एक तरफ आपको हल्का सा रुकावट या हल्की सी प्रॉब्लम आ रही है सांस लेने में। जैसे मान लीजिए मेरा लेफ्ट साइड का स्वर ठीक तरह से स्मूथली चल रहा है और राइट साइड में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं इस नेति पात्र का जो टोटी है उसको अपने लेफ्ट साइड पहले लगाऊंगी। जो स्वर अच्छे से चल रहा है उस तरफ आपको इसको लगाना है। आप अपने आप को थोड़ा आगे झुकाएंगे और अपनी नेति पात्र को जो स्वर अच्छे से चल रहा है उस पर आपको लगाना है। उसके बाद आप अपनी गर्दन को लगभग 60 डिग्री घुमा देंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर गर्दन आपको बहुत ज्यादा पीछे, बहुत ज्यादा आगे नहीं झुकाना, सिर्फ जैसे आप बैठे हुए हैं वैसे ही 60 डिग्री के लगभग, थोड़ा ज्यादा भी घुमा सकते हो पर 60 डिग्री आपको घुमाना है। अगर आप पीछे की तरफ घुमाओगे ना तो पानी अपना रास्ता पीछे की तरफ बना लेगा और मुंह से भी निकल सकता है या गले में जा सकता है, पर आपको दूसरे नॉस्ट्रिल से निकालना है। इसलिए आप लगभग 60 डिग्री अपनी गर्दन को घुमाएंगे। मुंह को खोल के गहरी लंबी सांस आपको मुंह से लेनी है। इसी तरह से इसे दूसरी तरफ लगाएंगे, गर्दन को 60 डिग्री घुमाएंगे, मुंह खोल के मुंह से श्वास लेना है। मुंह से सांस लेना जरूरी है क्योंकि नाक में तो पानी होगा ना, तो आप मुंह से जैसे ही सांस लेना शुरू करेंगे इस तरह धार के रूप में पानी दूसरी तरफ से गिरने लगेगा। इसके पश्चात आपको कपालभाति करना है। उसके लिए आप ऐसे बैठे हुए हैं तो ऐसे ही गर्दन को सामने झुकाकर राइट साइड लेफ्ट साइड झुकाते हुए कपालभाति करेंगे। अगर आप खड़े हुए हैं तो अपने जहां पर भी आप खड़े होके कर रहे हो वहीं पर कपालभाति कर सकते हैं। और इसके पश्चात आप सीधे बैठ जाएंगे और अपनी एक नॉस्ट्रिल बंद करें और दूसरी साइड से कपालभाति करें। इसके बाद इस नॉस्ट्रिल को बंद करें और यहां से कपालभाति करें। अगर आप फोर्सफुली ब्रीथ आउट नहीं कर सकते तो फिर आप भस्त्रिका करते हुए भी इसे कर सकते हैं। देखिए ये जो क्रिया है कपालभाति भस्त्रिका, इसको करने का एक ही उद्देश्य है कि जो भी पानी अंदर रह गया है उसे बाहर निकलना जरूरी है, क्योंकि अगर ये पानी बाहर नहीं निकलता है तो आपको सिर में दर्द होना या सिर में भारीपन होना या जुकाम जैसे सिम्टम आपको दिन भर लग सकते हैं। तो ये इस प्रकार से हमने नेति क्रिया की
इसे कितनी बार करना चाहिए? देखिए, अगर आप इसे नित्य कर रहे हैं तो मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आप इसे करें, सबसे अच्छा है। अगर आपको जुकाम है तो आप दिन में 3-4 बार इसका अभ्यास कर सकते हैं, परंतु खाना खाने के लगभग 1 घंटा पहले और लगभग 3 घंटे बाद ही इसका अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि आप इसमें कपालभाति भी कर रहे हो ना, इसलिए आपको खाना खाने के लगभग 3 घंटे बाद आपको ये करना चाहिए और ज़्यादा ही गैप रखें तो अच्छा है। अगर आपको अनिद्रा है तो आप रात को सोने से पहले यानी शाम को भी इसका अभ्यास कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छे लाभ इससे प्राप्त होंगे। इसका अभ्यास किसे नहीं करना चाहिए? नाक में किसी भी तरह का कोई चोट लगी हुई है या कोई फोड़े फुंसी आपको हुए हैं या बहुत ज़्यादा छींकें आपको जिस वक्त छींकें आ रही हैं उस वक्त इसका अभ्यास ना करें, और अगर नाक बंद है तो ज़बरदस्ती इसे करने का प्रयास ना करें। तो ये नेति क्रिया के कुछ लाभ और इसका अभ्यास हमने आपको बताया। आप इसका अभ्यास प्रारंभ करें, 7 से 10 दिनों में ही आपको इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। आपने क्या महसूस किया ये आप हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।